अस्सलाम वालेकुम। ये एंटी स्नोरिंग डिवाइस है, ये मंगवाई है मैंने अली एक्सप्रेस से। ये जो लोग खर्राटे आते हैं बहुत ज़्यादा, जिनको ये सांस बंद होता है, तो लगा के सोने से वो कम हो जाते हैं। तो ये देखते हैं इसमें किस तरह का है, ये कैसा है, कैसे काम करता है। और दूसरा, ये एयर फिल्टर के तौर पे भी यूज़ होता है। जैसे मास्क वगैरह लोग यूज़ करते हैं तो मास्क की जगह भी यूज़ हो सकता है उस तरह, लेकिन ये बड़ा अजीब सा लगेगा अगर ये, जैसे देखें आप, लिखा हुआ है ऊपर एयर प्योरीफायर। यानी जिस तरह अभी लाहौर में चल रहा है, बहुत ज़्यादा डस्टी वो अ, हवा हुई है और बहुत ज़्यादा आलूदा फ़िज़ा है, तो उस तरह की सिचुएशन में ये यूज़ कर सकता है बंदा। इसके अंदर फ़िल्टर टाइप लगा होता है, और ये देखें, ये इसमें पैक हुआ है, और ये छोटे छोटे सुराख हैं इसके अंदर, डॉट से बने हुए। और ये दूसरी बड़ी सॉफ्ट सी सिलिकॉन टाइप की नाक में लगाने के लिए। ये देखें, ये उतर भी जाता है, वॉशेबल है। इसको अब उतार के यानी कि दो वगैरह के दोबारा फिर लगा सकते हैं इसमें, और दोबारा इसमें लग जाता है। तो ये जिस तरह लाहौर में आजकल फ़िज़ा बनी हुई है, उसमें भी यूज़ हो सकता है एयर प्योरीफायर। और दूसरा, जो सांस बंद होती है जिन लोगों की सोते हुए, तो उसमें भी ये काम आ सकता है। ओके जी, थैंक यू।